एक महिला अचानक लापरवाही से पटरियों में गिर गई। इस दृश्य ने प्लेटफॉर्म पर मौजूद उसके बॉयफ्रेंड को डरा दिया, लेकिन महिला के पटरियों से बाहर आने का इंतजार किए बिना ही किसी तरह बाहर खींच सके। लेकिन एक ट्रेन तेजी से उनकी ओर आ रही थी, जिससे वह अचानक डर से जड़ हो गया। उसके बॉयफ्रेंड ने तुरंत हाथ बढ़ाकर उसे ऊपर खींचने की कोशिश की, लेकिन अचानक डरावना दृश्य एक बार फिर सामने आया। जमीन से एक भूतिया हाथ ने उसे कसकर पकड़ लिया और वह जितनी भी कोशिश करती कुछ नहीं कर पा रही थी। ट्रेन उसकी ओर बढ़ रही थी, जिससे डरकर उसने तुरंत मदद के लिए हाथ बढ़ाया, लेकिन उसका बॉयफ्रेंड भी कुछ नहीं कर पा रहा था, बस ट्रेन को उसकी ओर जाते हुए देख सकता था। हालांकि इसी संकट के समय अगली ही पल दानव ने महिला को 18वीं परत के नरक में खींच लिया। जैसे ही ट्रैक ने फिर से अपनी पुरानी स्थिति को बहाल किया, बदकिस्मत प्रेमी तुरंत ही गहरे दुख में डूब गया। लगता है कि उसे अब एक नई प्रेमिका ढूंढनी पड़ेगी।